हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी और जुकाम में यूज होने वाले मेडिसिन के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको मेडिकल से रिलेटेड और फार्मेसी से रिलेटेड लेक्चर नोट्स आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जब भी मौसम थोड़ा परिवर्तित होता है या गर्म से ठंड माहौल होता है तो उस समय आपको जुकाम हो जाना बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से गले में दर्द होना, जकड़न या फीवर की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इस कंडीशन में डॉक्टर जो हमें मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है वो होती है एंटी कोल्ड टैबलेट, जिसके अंतर्गत पैरासीटामोल, फिनाइल्फ्रेन या पसिडोफ्रेन, इन तीनों का कॉम्बिनेशन सिनारेस्ट दी जाती है, जो कि जुकाम के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। अगला है एसिक्लोफेन टैबलेट 100 mg या PCM 3 to 5, जिसका पॉपुलर ब्रांड जीरोडोल्फी होता है। इसका उपयोग कोल्ड या फीवर को ठीक करने के लिए दिया जाता है। अगला है एंटीबायोटिक टैबलेट, जिसके अंतर्गत अजिथ्रोमाइसिन टैबलेट 500 mg, जिसका मुख्य रूप से उपयोग गले के इन्फेक्शन को ठीक करने में किया जाता है, जिसको ओडी मीन्स दिन में एक बार ले सकते हैं। या फिर अगर किसी को अजिथ्रोमाइसिन से एलर्जी है तो सिफेक्सिन 200 mg बीडी दिन में 2 बार 3 दिन के लिए ले सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।